25 प्लस की फर्स्ट लैक्टेशन की वी शेफ की HF गाय आज मैं आप सभी भाइयों के लिए लेके आऊँ। तो सभी भाइयों को राम राम। मैं आपका भाई सुभाष बिश्नोई आप सभी भाइयों का आपके अपने YouTube चैनल पे स्वागत करता हूँ। मोस्ट वेलकम। तो आप इस गाय का बॉडी स्ट्रक्चर देख सकते हैं। आगे से बिल्कुल पतली, पीछे से पुठाड़े की और पीछे से चौड़ाई देखिए। इसको कहते हैं वी शेफ की गाय है। फर्स्ट लैक्टेशन की है ये, और फर्स्ट लैक्टेशन में 25 प्लस 25 से 30 लीटर के बीच ये दूध दे सकती है। जो इसकी मिल्क कैपेसिटी रहेगी 25 प्लस की रहेगी। बहुत ही अच्छी HF नस्ल की गाय है। तो जो भी भाई आज चैनल पे पहली बार है वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें और पास में दिए घंटी के निशान को जरूर से दबा लें, जिससे कि हर रोज़ आने वाली नई से नई वीडियो आप तक पहुंचे और आप एंजॉय कर सकें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। बहुत ही अच्छी HF नस्ल की गाय है, फर्स्ट लैक्टेशन में है। इसका मदर मिल्क रिकॉर्ड है 40 प्लस का है। बहुत ही अच्छी इसकी माँ का जो मदर रिकॉर्ड है 40 प्लस का है। और इसकी हाइट आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी ऊंची हाइट की है। चारों थनों की आप बनावट देख सकते हैं, बहुत दूर दूर बनावट है। तो बहुत से भाइयों की फरमाइश थी, व्हाट्सअप आते हैं, फ़ोन आते हैं भी अच्छी HF या जर्सी बड़ी अच्छी की वीडियो बनाए। तो ये गाय सेल के लिए अवेलेबल है सतगुरु डेयरी फार्म, विलेज केसरी सिंहपुर, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर, स्टेट राजस्थान के अंदर। तो आप लड़का के पास घूमता है, आप देख सकते हैं अच्छी हाइट है इस लड़के की। फिर भी ये गाय के पूरे बराबर में आता है। तो अच्छी हाइट की बछड़ी है। सेकंड लैक्टेशन में ये भी 40 लीटर तक दूध दे सकती है। फर्स्ट लैक्टेशन में 25 प्लस की है। कोई भी भाई इसको ख़रीद सकते हैं, कहीं पर भी ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं। हर जगह के लिए ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल है। और हर भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर ज़रूर से करें। हमारे यहाँ HF जर्सी, साहिवाल, राठी, थारपारकर, हरियाणवी, बफेलो सेल के लिए अवेलेबल होती हैं और करवाई भी जाती हैं। हर जगह लिए ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी भी दी जाती है। और एक साथ कई गाय भी आप परचेज कर सकते हैं। हमारे पास खुद के पास नहीं, अनदर फार्मरों से भी हम परचेज करवाते हैं। इसका जो कलर आप देख सकते हैं कितना शानदार है। अच्छी हाइट की, आर्डर क्वालिटी देख सकते हैं। अभी ये ब्याने में 2 से 3 दिन शेष ले सकती है। आज 2 फरवरी का दिन है जब ये वीडियो अपलोड की जा रही है। ये लगभग 5 से 6 फरवरी तक ब्याह सकती है। बहुत ही अच्छी गाय है। तो सभी भाइयों को राम राम। जय गौ माता, जय किसान, जय भारत। धन्यवाद जी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।